अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हेल्थ टिप्स उर्दू बाई डॉक्टर अरशद की जानब से एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी अल्लाह ताला आपको सेहत तंदरुस्ती अता फ़रमाए। अल्लाह ताला आपके जान माल में इज़्ज़त आबरू में अल्लाह बरकत अता फ़रमाए और आप जहाँ कहीं भी हों आप खुश रहें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत ज़्यादा दोस्तों को मैदे का मसला होता है और मैदे में ये डकार का बड़ा प्रॉब्लम होता है। बहुत ज़्यादा डकार आते हैं, अधूरे डकार आते हैं, नामुकम्मल डकार आते हैं, बार बार आते हैं और ऊंची आवाज़ से आते हैं। और बाद तो डकार आने से फ़ायदा होता है, दवा कम हो जाता है और बाद कोई नहीं। उसके लिए एक दवाई होम्योपैथिक में आर्जेंटम नाइट्रिकम 200 ताकत आपने लेनी है। आर्जेंटम नाइट्रिकम 200 ताकत लेनी है। सुबह शाम आपने 2-2 कतरे आधे गिलास पानी में खाने से पहले लेनी है और अल मसूद कंपनी की ले लें। सही रिज़ल्ट है उसका, आप ये इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपके मैदे को काफ़ी इससे फ़ायदा होगा। और दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। एक ही आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। सब्सक्राइब करना नहीं आता किसी से पूछ लें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।